Good afternoon, students. I think you are able to see the board. Yes, okay. No, we here. Okay, yes. So we have completed cytoskeleton. We were studying the cytoskeleton, and we have to start with the next topic, that is microtubule. Microtubule, I told you that microtubule helps in the formation of cilia, flagella, and in the formation of centriole. So we were talking about the centriole. It is present in animal cell. Then generally it is absent in plants. Why we are saying generally? Because in the case of some bryophytes and in some algae, this centriole is present, but maximum in plants centriole is absent. Okay, function of centriole to form the spindle fiber is to form the spindle fiber, or they help in cell division. Okay. So I was saying that it is present in the animal cell, it is absent in the plants, because in animals the spindle fiber arrangement is done by the spindle fiber formation is done by the centriole, but in plants they are already arranged, so there is no need of the centriole. If we talk about the structure of the centriole, then centriole is again formed by the microtubules. So structure of microtubule, it has 9
ओके चिल्ड्रन, इलेक्ट्रिसिटी का भी इशू है, नेटवर्क का इशू है, तो इतने सारे बैरियर्स को क्रॉस करके फाइनली अब हम स्टार्ट कर रहे हैं. होपफुली अब दिक्कत नहीं होगा. ठीक है, तो हम सेंट्रियोल कर रहे थे. सेंट्रियोल में हमने करा था कि देयर आर द पेरिफ्री 9 ट्रिपलेट्स ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल. देयर आर 9 ट्रिपलेट ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल विच आर सेड एज A, B and C. These are known as protofilament. Okay? And in A, there are 13 protofilament. In B, there are 10 protofilament. And in C, there are 10 protofilament. Okay? A proteinous hub is present in the middle of the centriole. Here, if this is A, this is B, this is C, then C is joined by A in such a manner that the shape of centrum looks like cartwheel. Okay? And here are again some linker protein are present that join this proteinous hub with all these protofilaments. Okay, so this is the proteinous hub, this is the triplet. Okay, these are the radial spokes. Again, they are made up of protein and a proteinous hub. तो जो क्वेश्चंस आएंगे आपकी सेंट्रियोल पे, सेंट्रियोल पे जो क्वेश्चंस आते हैं, क्वेश्चंस आता है फंक्शंस पे. क्या फंक्शन है सेंट्रियोल का? सेल डिवीजन में और स्पिंडल फॉर्मेशन में. ठीक है, एनिमल्स में होते हैं, प्लांट्स में नहीं होते. 3 क्वेश्चंस आपके इधर कंप्लीट हुए. उसके बाद स्ट्रक्चर पे क्वेश्चन आते हैं. स्ट्रक्चर पर क्वेश्चन आता है कि इसका अरेंजमेंट कैसा होता है. सो अरेंजमेंट इज 9+0. अरेंजमेंट क्या होता है? 9+0, जिसमें कि 9 पेरिफेरी ट्रिपलेट्स होते हैं ए बी सी, जो जिसमें प्रोटोफिलामेंट ए में 13 होगा, बाकी दो में 10-10 होगा. और ये सारे के सारे प्रोटीनियस हब से कनेक्ट होंगे बाय द रेडियल स्पोक्स, दैट इज अगेन अ टाइप ऑफ प्रोटीन. एक्स वाई लिंकर प्रोटीन्स भी उनको कहते हैं. ठीक है, तो ये हो गया आपका सेंट्रियोल. ओके, देन नेक्स्ट इज द सीलिया एंड फ्लैजेला. Next is the cilia and flagella. अगर हम cilia और flagella की बात करते हैं, तो अगर हम numbers के according देखें, then flagella are less in number in comparison to cilia. They are more in numbers. Okay? Then flagella help only in the movement. Flagella help karta hai movement mein. Whereas cilia help in feeding, sensation and in movement. Okay, then flagella movement is it is just like undulating, ribbon like movement. So flagella movement is undulating, whereas the movement of flagella is like a oar. Oar samajhte ho, nav ko chalane ke liye jo chakku chahiye hota hai, that is oar. Okay, then flagella, cilia are all cilia are equal in size, but in flagella it is possible that the size of the both flagella is different. Okay, flagella are present in sperms, in trypanosomes, in many of the protozoans flagella is present, and cilia you can see in the paramecium. Okay, so cilia are present in the paramecium.
the similarity between flagella, these are the difference, and the similarity is this, that both flagella and cilia both are made up of microtubules. Dono hi cilia and flagella kiske bane hue hai? Microtubules ke, and their arrangement is 9+2. So 9+2 arrangement kaisa hai? Again, microtubule are arranged on the periphery, but instead of triplet there is a doublet of the microtubule. Okay, and one let me show the structure. If we talk about the cilia and flagella, so here the arrangement is 9+2, where 9 that are located on the periphery and they are doublet. Okay, whereas 2 microtubule are present in the center and covered by the central sheath. So if we draw the structure of cilia and flagella, this is the structure, and these are connected by, again I draw this with a different chalk. So these are the dynein protein that join the one doublet with the another doublet. Okay. And there is two singlet instead of doublet, two singlet microtubules are present in the center and they are covered by the central sheath. Okay, so this is the dynein protein, dynein. Then these are the doublet microtubule, these are the singlet, and this is the central sheath. And this is the central sheath. Okay, so this is the structure of cilia and flagella. In case of central, the arrangement is 9+2. But in case of 9+0. But in case of cilia and flagella, the arrangement is 9+0. Okay, central helps in cell division and in the formation of a spindle. Whereas cilia and flagella mainly help in the movement. Okay. So next topic, that is microphylla. Next is the microphylla. There is not many questions in the cell that you have to learn about microfilament in chapter cell. When we learn the chapter locomotion and movement, in that case you will learn microfilament in a elaborate form. Here you have to remember only this, that microfilament contain two type of protein, that is actin and myosin, that helps in the movement or helps in the locomotion of the muscles. Actually actin is again made up of F-actin, troponin, tropomyosin. Myosin is again made up of heavy myosin, meromyosin, light meromyosin. So for in detail this we will learn in the locomotion chapter. Here you have to remember only this, that microfilament is made up of actin and myosin, and that helps in the movement. The third type of protein is intermediate protein. These intermediate proteins just help the body to remain in intact position. They help the cell or the help the tissues to make the body intact, binding mein help kar raha hai, intact kar raha hai body ko. Theek hai? Otherwise, aapke jo questions mainly, jo questions cytoskeleton mein aise aate hain, wo microtubule mein se hi aate hain. Next topic we will start is the nucleus. Nucleus hi reh gaya na humara, uske baad jo humara reh gaya spherosome, glycoxysome, chote chote topics reh gaya, wo hum next cover kar lenge. So we will start with the next topic. Nucleus.
ओके, न्यूक्लियस इज नोन एज कैरियो. कैरियो वर्ड हम न्यूक्लियस के लिए यूज करते हैं. न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को हम कैरियोथीका कहेंगे, है ना. कैरियोलॉजी इज द स्टडी ऑफ न्यूक्लियस. ओके, सो कैरियोन इज द नेम गिवन टू द न्यूक्लियस. कैरियोलॉजी इज द स्टडी ऑफ न्यूक्लियस. देन कैरियोथीका, थीका मीन्स मेम्ब्रेन, दैट इज द मेम्ब्रेन ऑफ द न्यूक्लियस. ओके, so who discovered nucleus? You stated that nucleus is discovered by the Robert Brown, but before that nucleus was first seen by Leeuwenhoek in the RBCs of fishes. Questions ke according yaad karne hain. Leeuwenhoek first saw nucleus in the RBC of fishes. Then further study about the nucleus was done by Robert Brown, and he saw the nucleus of orchid roots. Then nucleus is the controller or the regulator of the cell. This was told by Hamerling when he studied algae Escita bullaria. Okay, so here are some questions. What is undulating? How much periphery are present in cilia? See, we hear undulating का मतलब हो गया जब हम ribbon को ऐसे करते हैं ना, this is the movement. जब हम ribbon को करेंगे तो ये movement आएगा. This is the undulating. Okay? Second question was how much periphery are present in cilia? In cilia and flagella, the arrangement is same. That is 9 doublet are present in the on the periphery and 2 singlet are present in the center. I hope it is clear now. Is it clear? So Leeuwenhoek first saw the nucleus in the RBC of fishes. Then it was further studied by the Robert Brown in the orchid roots. Okay, then Hamerling told that nucleus is the controlling center or the regulator of the cell, and he studied this in the Escita bullaria and algae. If we talk about nucleus, then there are the organisms that have single nucleus, like it is mainly in the animal and in the plant cell. Okay, maximum animal and plants have one nucleus. If we talk about the binucleated organism, so can you give an example of binucleated organism? Sensate movement, not sensation and a movement. That is the function of the cilia. Cilia sensation mein bhi help karta hai, feeding mein bhi help karta hai aur movement mein bhi help karta hai. Lekin agar hum baat karte hain flagella ki, to flagella helps only in the movement. ओके, एक ये बाइन्यूक्लिएटेड का, डू यू कैन यू गिव एन एग्जांपल ऑफ बाइन्यूक्लिएटेड ऑर्गेनिज्म? या आई एम नॉट आस्किंग अबाउट आरबीसी, अभी मैं उस बात पे नहीं आई. अभी मैं पूछ रही हूं कौन से ऑर्गेनिज्म में दो न्यूक्लियस होते हैं. यू नो इट वेरी वेल, बट अभी आपको याद नहीं आ रहा. Which organism has two nucleus?
में ही यू आर अगेन राइटिंग द सेम अबाउट द आरबीसीज. आरबीसीज की हम बात बाद में करेंगे. पहले मुझे ये बताइए किस ऑर्गेनिज्म में टू न्यूक्लियस होते हैं. पैरामीशियम. वेरी गुड सानवी. पैरामीशियम हैज टू न्यूक्लियस, मैक्रो न्यूक्लियस एंड माइक्रो न्यूक्लियस. ओके, सो बाई न्यूक्लियस का एग्जाम्पल हो गया आपका पैरामीशियम. देन सिनेक्टिनियम, दैट इज मल्टी न्यूक्लिएटेड का आपको एग्जाम्पल दे सकते हैं. मल्टी न्यूक्लिएटेड एनी ऑर्गन, एनी टिश्यू और एनी ऑर्गेनिज्म. इट इज प्रेजेंट इन राइजोपस, दैट इज अ फंगस. आप उसको मल्टी न्यूक्लिएटेड ही ड्रॉ करते थे. देन आपको याद हो जब आप स्ट्रेटेड मसल्स ड्रॉ करते हैं, स्केलेटल मसल्स, दे ऑल्सो आर मल्टी न्यूक्लिएटेड. ओके, सो दीज आर द एग्जाम्पल्स जो क्वेश्चन में, नीट के बहुत इजी क्वेश्चन में आता है. बाइन्यूक्लिएट का एग्जाम्पल पैरामीशियम हो गया, एंड मल्टी न्यूक्लिएटेड आर द स्केलेटल सेल्स, एंड राइजोपस दैट इज अ फंगस. ओके, नाउ टू एक्सेप्शन दैट वी हैव टू लर्न अबाउट न्यूक्लियस इज दैट न्यूक्लियस इज एबसेंट इन ह्यूमन आरबीसीज. इट इज एबसेंट. ओके, एंड सेकेंड इट इज एबसेंट इन द सीव सेल्स ऑफ प्लांट्स ऑफ फ्लोएम. ओके, न्यूक्लियस इज एबसेंट इन आरबीसीज एंड इट इज एबसेंट इन द सीव सेल्स ऑफ फ्लोएम. ओके, दीज टू एक्सेप्शंस यू शुड नो अबाउट द न्यूक्लियस. ओके, इनिशियली न्यूक्लियस इज प्रेजेंट इन द सेल इन आरबीसीज, बट एज द आरबीसी गेट मैच्योर देर इज नो नीड ऑफ न्यूक्लियस बिकॉज इट हैज टू बाइंड विद मोर नंबर ऑफ ऑक्सीजन. सो इन दैट केस देर इज नो न्यूक्लियस, देर इज नो माइटोकॉन्ड्रिया, देर इज नो ईआर, देर इज नो गॉल्गी. ओके, नाउ कम टू द स्ट्रक्चर ऑफ द न्यूक्लियस. न्यूक्लियस हैज फोर पार्ट्स. In case of prokaryotes also nucleus is not present. Okay, prokaryote, RBC, sieve tubes does not have nucleus. So this is nuclear membrane. Nuclear pore. Nuclear lamina. Chromatin thread. Again, nucleolus number also vary in differences. Okay, so these four parts are mainly present in the nucleus. These are the nuclear membrane, nuclear pore, nuclear lamina, nucleoplasm, in which this is chromatin thread are present, nucleoplasm or karyoplasm, same thing, and nucleus. Okay, so we talk about the nuclear membrane. The nuclear membrane is again made up of lipids and protein. It is also made up of lipids and protein. Nuclear membrane is a double membrane structure, and the place where it get interrupt or where it get fused, it form a structure known as nuclear pore.
If you see the nuclear membrane, in some cases where RER are joined with the nuclear membrane, you can see the ribosome are attached with the nuclear membrane. If I draw here, like in this, if RER is there, so some ribosome is also attached with the nuclear membrane. So what the points you have to learn about the nuclear membrane? It is double membrane structure. It is made up of lipoprotein, lipids and protein. And who are making these lipids and protein? ER. So ER making nuclear membrane. Okay, I told you that in ER also, that ER helps in the formation of nuclear membrane. Okay, the place where it fuses or interact, it forms nuclear pore, some ribosomes in case of RER are also attached with the nuclear membrane. So these points, these many points you have to learn about the nuclear membrane. Next is the nuclear pore. What is nuclear pore? Inside part of nucleus is not visible. इनसाइड पार्ट में अभी मैंने कुछ बनाया ही नहीं है, फिर भी मैं इसको दूसरे चौक से करती हूँ. दिस इज आई हैव ड्रॉन ओनली द क्रोमेटिन थ्रेड एंड देयर इज अ न्यूक्लियस. ओके, देन दिस इज द न्यूक्लियर लैमिना दैट मेक्स द न्यूक्लियर मैम्ब्रेन, न्यूक्लियर मैट्रिक्स इंटैक्ट. ओके, so after nuclear membrane, next structure is the nuclear pore. Nuclear pore. Actually, nuclear pore, it contain a structure known as pore basket or annulus. Okay, it is an octamere structure. Nuclear pore contain a octamere that is known as octamere structure that is known as annulus or it is known as pore basket. Or it is known as pore basket. The function of nuclear pore is that the large proteins or the large substances which come in the cytoplasm from nuclear plasm, so they can come only through the nuclear pore. Nuclear pore is the gate for the entry and exit of substances or the exchange of substances between nucleoplasm and cytoplasm. Any substance which go inside the nucleoplasm through by the cytoplasm, it also go pass through the nuclear pore. And if the protein that are found in the nucleus come out, or the ribosome that comes out in the cytoplasm, that also pass through the nuclear pore. So nuclear pore is just like a gate where the substance are coming and going. Okay, so nuclear pore is for the exchange of substances. Then next come to the nucleoplasm. Nuclear plasm contain nuclear lamina. Nuclear lamina is the matrix or the protein that make the nucleus intact. Nucleus lamina kya hoga? Jahan nuclear membrane hai वहां पर इस तरह से प्रोटीन का एक लेयर बनी हुई होगी, इसको न्यूक्लियर लैमिना कहते हैं. और ये क्या करेगा? न्यूक्लियस की जो पोजिशनिंग है उसको ठीक करेगा, न्यूक्लियस को जो है इंटैक्ट रखेगा. दैट इज द फंक्शन ऑफ द न्यूक्लियर लैमिना. ओके, देन इन न्यूक्लियर प्लाज्म की अगर हम बात करते हैं,
तो न्यूक्लियर प्लाज्म में आपको मैट्रिक्स मिलेगा. अब इस मैट्रिक्स के अंदर क्या है, वाटर है, कुछ मिनरल्स जैसे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम, इस टाइप के कुछ मिनरल्स भी कहां प्रेजेंट है, मैट्रिक्स के अंदर. एंड इट ऑल्सो कंटेन अ स्ट्रक्चर नोन एज क्रोमेटिन. और क्या प्रेजेंट होता है यहां पर, क्रोमेटिन प्रेजेंट होता है. एंड इट ऑल्सो कंटेन क्रोमेटिन. सो न्यूक्लियर प्लाज्मा कंटेन मैट्रिक्स, न्यूक्लियर लैमिना, मिनरल्स लाइक मैग्नीशियम एंड कैल्शियम, देन कंटेन क्रोमेटिन थ्रेड्स. व्हाट दीज क्रोमेटिन थ्रेड्स डू, क्रोमेटिन थ्रेड इंटरविंगेड कंडेंस टू फॉर्म क्रोमोसोम्स. क्रोमोसोम्स को मैं अलग से अभी और डिटेल में पढ़ाऊंगी पूरी एक क्लास में, जिसमें आपको हेट्रोक्रोमेटिन, यूक्रोमेटिन, पॉलीटिन क्रोमोसोम्स, लैम्ब्रश क्रोमोसोम, तो बहुत अलग से ही एक क्लास पूरी हम क्रोमोसोम पे पढ़ेंगे. अभी बस आपको ये याद रखना है क्रोमेटिन होते हैं. बेसिक आपको याद रखना है कि क्रोमेटिन क्या होता है. क्रोमेटिन इज दिस, लाइक दिस इज द हिस्टोन प्रोटीन, दिस इज द डीएनए, दिस इज द हिस्टोन प्रोटीन एंड दिस इज द डीएनए. थोड़ा सा क्रोमेटिन बता देते हैं, बट क्रोमोसोम डिफरेंट टाइप के हम बाद में पढ़ते हैं. जब हम क्रोमेटिन की बात करते हैं तो हमने करा था न्यूक्लियोसोम मॉडल पढ़ा था, जिसमें क्या था, डीएनए था और हिस्टोन प्रोटीन था. ठीक है, ये कंडेंस हो रहा था और क्या फॉर्म कर रहा था, क्रोमोसोम. क्या फॉर्म कर रहा था, क्रोमोसोम. क्रोमोसोम में याद हो तो क्रोमोसोम के जो दोनों आर्म्स होते हैं वो बीच में किससे जुड़े होते हैं, सेंट्रोमियर से. किससे जुड़े होते हैं, सेंट्रोमियर से. इस चीज को भी मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं. एन्यूलस इसके अंदर होता है. हाँ जी, अंदर ही होता है. डज ऑल न्यूक्लियस हैव न्यूक्लियोलस, यस. न्यूक्लियोलस इज प्रेजेंट इन ऑल द सेल्स, क्योंकि राइबोसोम्स वहीं बनेंगे. ठीक है, बट नंबर ऑफ क्रोमो, नंबर ऑफ न्यूक्लियोलस डिफरेंट होता है. न्यूक्लियोलस का डिफरेंट सेल के अकॉर्डिंग वेरी करता है. ठीक है, जरा मैं क्रोमेटिन एक बार बता देती हूँ आपको. हमने कहा था सेंट्रोमियर की जब हम बात करेंगे तो क्रोमेटिन कंडेंस होके क्रोमोसोम बनाएगा, है ना. ये हमने पढ़ रखा है नंबर ऑफ सेंट्रोमियर. सेंट्रोमियर के बेसिस पे ही हम क्रोमोसोम के नंबर्स को काउंट करते हैं. ये भी एक ही क्रोमोसोम है, ये भी एक ही क्रोमोसोम है. हाफ पार्ट ऑफ दिस क्रोमोसोम इज नोन एज क्रोमेटिन. हाफ पार्ट इसका क्या कहा जाएगा, क्रोमेटिन. यहाँ पे डिफरेंट टाइप के क्रोमोसोम्स हम पढ़ते हैं ऑन द बेसिस ऑफ द सेंट्रोमियर. लाइक इफ द सेंट्रोमियर इज लोकेटेड जस्ट इन द मिडिल ऑफ द क्रोमोसोम, देन इट इज नोन एज मेटासेंट्रिक. इफ इट इज समवॉट अवे फ्रॉम द सेंटर, इट इज नोन एज सब मेटासेंट्रिक. इफ वन आर्म इज वेरी शॉर्ट एंड अदर इज वेरी लॉन्ग, it is known as acrocentric. And if you cannot see the one arm because the centromere is present at the end, then these are known as stereocentric. So on the basis of the on the location of the centromere, there are four type of chromosomes: metacentric, submetacentric, acrocentric and telocentric. So these four type of chromosomes are present. Now next is the nucleolus. Centromere. Yes, centromere. क्या हुआ, सेंट्रोसोम और सेंट्रोमियर में कंफ्यूजन हो गया क्या? सेंट्रोसोम होता था सेंट्रियोल वाला, ठीक है. If we see the nucleolus,
तो न्यूक्लियोलस में भी साइटोप्लाज्म होगा. अगर मैं यहाँ पर अलग से न्यूक्लियोलस बना दूं तो इसके अंदर भी साइटोप्लाज्म होगा, मैट्रिक्स वैसा ही होगा जो कि न्यूक्लियोप्लाज्म का है. बट यहाँ पर आपको और स्ट्रक्चर्स क्या इस तरह से ग्रेन्यूल्स देखने को मिलेंगे, फाइब्रिल्स देखने को मिलेंगे, है ना, और एमर्फस साइटोप्लाज्म. ठीक है, न्यूक्लियोलस के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, साइटोप्लाज्म, सम फाइब्रिल स्ट्रक्चर एंड सम ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर. होता क्या है, जो एमर्फस साइटोप्लाज्म होता है ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि न्यूक्लियस का मैट्रिक्स होता है, मतलब वही मिनरल्स, वाटर, ये सारी चीजें यहाँ पर प्रेजेंट होंगी. जब आप इसके फाइब्रिलर रीजन की बात करोगे, इस वाले रीजन की, तो ये क्या करते हैं, दे आर द प्रीकर्सर ऑफ दिस ग्रेन्युलर रीजन. वो ग्रेन्युलर रीजन को बनाएंगे. फाइब्रिलर रीजन में क्या होता है, फाइब्रिलर रीजन क्या बनाएगा, ग्रेन्युलर रीजन, और ग्रेन्युलर क्या बनाएगा, डेट इज प्रोटीन्स होंगे उसके अंदर, और उसके अंदर आरआरएनए होंगे, सॉरी एमआरएनए होंगे, जो कि क्या फॉर्म कर देंगे, राइबोसोम्स. क्या फॉर्म कर देंगे, राइबोसोम्स. फिर से समझो, न्यूक्लियोलस का स्ट्रक्चर में आपको चार चीजें देखने को मिल रही हैं, तीन चीजें देखने को मिल रही हैं, ग्रेन्यूल लाइक स्ट्रक्चर है, फाइब्रिल लाइक स्ट्रक्चर है और मैट्रिक्स है. ठीक है, अब मैट्रिक्स के अंदर डीएनए पड़ा है, आरएनए पड़ा है ना, और प्रोटीन्स पड़ी हुई है और कुछ एंजाइम्स पड़े हुए हैं. ठीक है, दिस इज द मैट्रिक्स. कुछ मिनरल्स भी पड़े हुए हैं, बिल्कुल जैसे कि न्यूक्लियोप्लाज्म में बने थे. अब उनमें से डीएनए और प्रोटीन, ये दोनों चीजें मिलकर फाइब्रिलर स्ट्रक्चर बना देंगे, और फाइब्रिलर क्या करेंगे, दे आर द प्रीकर्सर ऑफ ग्रेन्युलर रीजन. वो क्या फॉर्म कर देंगे, ग्रेन्युलर रीजन फॉर्म कर देंगे, और ये ग्रेन्युलर रीजन फाइनली क्या फॉर्म कर देते हैं, राइबोसोम. सो दीज न्यूक्लियोलस आर नोन एज द फैक्ट्री ऑफ राइबोसोम्स. न्यूक्लियोलस को हम क्या कहते हैं, फैक्ट्री ऑफ राइबोसोम्स. क्या कहा हमने, इफ अ क्रोमोसोम एब्रप्ट लाइक इन केस ऑफ ट्राइसोमी देन व्हाट वुड वी कॉल इट. ओके, इन ट्राइसोमी में अगर क्रोमोसोम, ट्राइसोमी का मतलब ही यही हो गया कि क्रोमोसोम एक कहीं ज्यादा आ चुका है, सो इट विल लीड्स टू द डिसीज लाइक डाउन सिंड्रोम. ठीक है, इसमें बहुत सारी चीजें आप 12th स्टैंडर्ड में पढ़ोगे जो जेनेटिक डिसऑर्डर्स होंगे, जैसे कि डाउन सिंड्रोम है, क्लिनफ्लिक्टर सिंड्रोम है ना, टर्नर सिंड्रोम है. सो दैट इज बिकॉज ऑफ दिस क्रोमोसोम, वो क्रोमोसोमल एब्रेशन की वजह से ही हो रहा है. ठीक है, ओके, हम न्यूक्लियोलस की क्या बात कह रहे थे, कि न्यूक्लियोलस का, न्यूक्लियोलस नंबर्स वेरी अकॉर्डिंग टू सेल. ठीक है, सेकेंड, इट हैज व्हाट द पार्ट, इट हैज अमर्फस साइटोप्लाज्म एंड दिस साइटोप्लाज्म कंटेन डीएनए, आरएनए, प्रोटीन, मिनरल, ऑल दीज थिंग्स आर प्रेजेंट इन द साइटोप्लाज्म. देन इट ऑल्सो कंटेन फाइब्रुलर रीजन. फाइब्रुलर रीजन क्या था, जो इसके अंदर प्रोटीन्स थे, जो इसके अंदर आरएनए थे, वो प्रीकर्सर थे ये बनाने के लिए, प्रीकर्सर ऑफ फाइब्रुलर रीजन. एंड फाइब्रुलर रीजन इज द प्रीकर्सर फॉर द फॉर्मेशन ऑफ ग्रेन्युलर रीजन, एंड दिस ग्रेन्युलर रीजन फॉर्म्स द राइबोसोम्स, एंड दीज राइबोसोम्स आर, सो देयरफॉर राइबोसोम्स आर मेड बाय द न्यूक्लियोलस. सो वी कैन से दैट न्यूक्लियोलस
is the factory of राइबोसोम्स. ओके, होता क्या है, हमें क्या लगता है कि राइबोसोम्स ये बना रहा है तो पूरा पूरा सब यूनिट बना के भेज रहा होगा. नहीं, न्यूक्लियोलस क्या करेगा, सब यूनिट्स बना देता है. 40S बना दिया, 60S बना दिया, और 40 और 60S बना बना के न्यूक्लियर कोर से कहां आ जाएगा, साइटोप्लाज्म में. ड्यूरिंग द फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन्स ये 60 और 40 प्रोटीन ज्वाइंट हो जाते हैं ड्यूरिंग इन द यूकैरियोटिक सेल, और प्रोकैरियोट्स में 50 एंड 30. तो वो क्या कर रहा है, राइबोसोम के सब यूनिट्स बना रहा है, और सब यूनिट्स क्या हो रहे हैं, जो न्यूक्लियर कोर है उसके थ्रू कहां आ जा रहा है, साइटोप्लाज्म में, ताकि वो सब यूनिट जब बाइंड हो दे विद द हेल्प ऑफ एमआरएनए हेल्प इन द फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन. समझ में आ गया यहां तक, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया ना. न्यूक्लियोलस का काम क्या है, राइबोसोम बनाना, मोटा मोटा न्यूक्लियस का काम राइबोसोम बनाना है, और वो राइबोसोम दो चीजों से मिलके बने हैं, आरआरएनए एंड द प्रोटीन. ठीक है, दोनों चीजें ही मिलकर प्रोटीन बना देते, वो राइबोसोम बना देते हैं, और राइबोसोम के सब यूनिट न्यूक्लियर कोर के थ्रू साइटोप्लाज्म में आ जाते हैं. दिस इज द कंप्लीट न्यूक्लियस. ओके, सो नेक्स्ट इज द क्रोमोसोम का मैंने कहा, हालांकि इसी में आना था, बट वो पूरा में एक पार्ट होंगे बना, थोड़ा थोड़ा सा सब गड़बड़ा जाएगा. तो जिस दिन मैं क्रोमोसोम, इन नेक्स्ट क्लास में क्रोमोसोम ही ले लूंगी. तो क्रोमोसोम है पॉली टीन क्रोमोसोम, लैब ब्रश क्रोमोसोम, हेटरोक्रोमेटिन, यूक्रोमेटिन, ये इन चीजों को लेकर ना बहुत सारे कंफ्यूजन होते हैं, कहाँ पे कितने होंगे, कौन सा होता है, तो वो सारा एक क्लास में हम उसको पूरा क्लियर करेंगे, ताकि आप जब इसको वीडियो को दोबारा देखो तो आपको अलग अलग वीडियोस ना देखने के बदले एक ही वीडियो में आपको डिफरेंट टाइप के क्रोमोसोम्स क्लियर होंगे. ठीक है, अभी हम अपना नेक्स्ट टॉपिक कर लेते हैं, दैट इज राइबोसोम नहीं हुआ है, देन सेंट्रोल हो गया है, वी आर लेफ्ट विद द स्मॉल टॉपिक्स लाइक ग्लाइकोसोम्स, स्फीरोसोम्स, पेरोक्सीसोम्स, एंड ट्रांसपोसोम्स. ग्लाइऑक्सीसोम्स क्वेश्चन कैसे आएगा, डायरेक्टली हम वही याद करते हैं ना. ग्लाइऑक्सीसोम्स कहाँ होते हैं, ग्लाइऑक्सीसोम्स सिर्फ प्लांट्स में होते हैं. तो प्लांट्स में क्या कहते हैं, जैसे प्लांट्स होता है ना, जब प्लांट का फॉर्मेशन हो रहा है तो उस टाइम पे एकदम से तो लीफ नहीं बन गई, खाना नहीं मिल पाएगा, तो उस टाइम में ग्लाइऑक्सीसोम में क्या होता है, जो फैट होता है, जो फैटी टिश्यूज होते हैं या जो लिपिड होता है वो स्टोर फॉर्म में रहता है, और वो क्या कहता है, उस प्लांट को नरिशमेंट देता रहता है जब तक वो ग्रो नहीं हो जाता. जब तक लीफ फॉर्म नहीं हो पाई तब तक भी तो उसको नरिशमेंट चाहिए ना, तो वो काम कौन कर रहा है, ग्लाइऑक्सीसोम कर रहा है. तो दो पॉइंट्स आपको ग्लाइऑक्सीसोम में याद रखने हैं, फर्स्ट कि दे आर ओनली प्रेजेंट इन प्लांट, एंड सेकंड पॉइंट कि वो क्या करते हैं, फैट को स्टोर करते हैं, उसका ब्रेक डाउन होता है कार्बोहाइड्रेट में, जो कि नरिशमेंट देता है, जो कि एनर्जी देता है उस प्लांट की ग्रोथ में. ग्लाइऑक्सीसोम क्लियर. सेकेंड इज स्फीरोसोम्स. स्फीरोसोम सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर है, ठीक है, इट इज सिंगल मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर, इट इज अगेन ओनली प्रेजेंट इन द प्लांट्स, इट इज एब्सेंट इन एनिमल्स. स्फीरोसोम्स आर नोन एज द लाइसोसोम्स ऑफ द प्लांट सेल्स. व्हाई, बिकॉज दे कंटेन हाइड्रोलिटिक एंजाइम. दीज हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स आर एक्चुअली द प्रोटीन्स. हमने पढ़ा हुआ है ऑल एंजाइम्स आर द प्रोटीन, बट ऑल प्रोटीन्स आर नॉट द एंजाइम्स. तो स्फीरोसोम्स कंटेन लिपिड्स एंड दे ऑल्सो कंटेन द प्रोटीन, बट प्रोटीन इज 2% एंड 98% लिपिड आर प्रेजेंट इन स्फीरोसोम्स. फंक्शन ऑफ स्फीरोसोम्स, दे वर्क एज द लाइसोसोम्स ऑफ द प्लांट सेल बिकॉज दे कंटेन द हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स. नेक्स्ट इज द पेरोक्सीसोम्स. पेरोक्सीसोम्स आर अगेन प्रेजेंट इन बोथ प्लांट्स एंड एनिमल सेल्स. इन प्लांट्स दे हेल्प इन द H2O2 फॉर्मेशन,
detoxification. They are present in the liver, that helps in the detoxification. Where in plants, it helps in photorespiration. What is photorespiration? That you will study in a respiration chapter in the plants. But here I will tell you only this, that photorespiration is, again the power is cut. सानवी मिहिर, इलेक्ट्रिसिटी का कुछ प्रॉब्लम है आज. आप बोर्ड को क्लियरली देख पा रहे हो या नहीं? प्लीज टेल. सानवी मिहिर, आर यू एबल टू हियर मी? So you are able to see now. We are able to see now.
ठीक है, तो हमारा हम बात कर रहे थे परोक्सीजोम की. परोक्सीजोम प्लांट्स और एनिमल्स दोनों में प्रेजेंट होते हैं. प्लांट्स में क्या करेगा, फोटो रेस्पिरेशन में हेल्प करता है, और एनिमल्स में H2O2 की फॉर्मेशन दैट इज ऑक्सीडेशन करता है. इसके अलावा डिटॉक्सिफिकेशन करता है लिवर के. ठीक है, नेक्स्ट जो आता है आपका ट्रांसोजोम्स. ट्रांसोजोम्स ये स्पेशल केस है, अभी तक आप लोगों ने नहीं पढ़ा, ये याद रखना है. ये सिर्फ एप्स में प्रेजेंट होता है, बर्ड्स में प्रेजेंट होता है. इट इज प्रेजेंट ओनली इन एप्स और प्रेजेंट ओनली इन बर्ड्स. और ये क्या करता है, जो यॉक बनता है ना, जैसे हमारा जो ओवम होता है, ह्यूमंस का जो ओवम होता है डेट इज ए लेसिथल, उसमें यॉक बहुत कम होता है. इनमें यॉक बहुत ज्यादा होता है, तो यॉक के फॉर्मेशन के लिए उन्हें ये चाहिए होता है, फॉर द फॉर्मेशन ऑफ यॉक, फॉर द फॉर्मेशन ऑफ यॉक. ओके, इट इज नीडेड बाय द सानवी. उसको मैं अभी ठीक करती हूँ, ऊपर का अगर नहीं दिख रहा है तो. Is it okay now, na? Okay. So that is the small parts we have completed, and the last is the ribosomes. राइबोसोम भी एक छोटा सा ही टॉपिक है, इसको अभी हम खत्म करते हैं. राइबोसोम्स, राइबोसोम्स आर नोन एज पैलेट्स पार्टिकल, इज नोन एज पैलेट्स पार्टिकल. ओके, राइबोसोम की इट इज मेम्ब्रेनलेस, डज नॉट हैव मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेनलेस. ओके, यूनिवर्सल एज इट इज प्रेजेंट इन बोथ प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट्स, दोनों में ही प्रेजेंट होता है. ओके, देन राइबोसोम इज ऑर्गेनली which is present inside an organelle, like it is present in the ER, it is present in the cytoplasm, so it is known as organelle within a organelle. Cell within cell is a mitochondria, but organelle within organelle is the ribosome. Let me write this here, it is organelle within a organelle. ठीक है, राइबोसोम इज नोन एज पैलेट पार्टिकल, इट डज नॉट हैव एनी मेम्ब्रेन, सो इट इज द मेम्ब्रेन लेस ऑर्गेनली. इट इज यूनिवर्सल. वाई इट इज यूनिवर्सल, बिकॉज इट इज प्रेजेंट इन बोथ प्रोकैरियोट्स एंड प्रेजेंट इन द यूकैरियोट्स. इट इज नोन एज ऑर्गेनली विदिन अ ऑर्गेनली. वाई? बिकॉज इन आरियर इट इज प्रेजेंट. Okay, it is also present in the nucleus. So we set this organelle as organelle within an organelle. Whereas in case of mitochondria, we say mitochondria as cell within a cell. Okay, but ribosome is organelle within an organelle. Next, if there are some questions that are related with the 70S, 80S, where they are present, we have to learn that in prokaryotic cell, in mitochondria, then in blastids, '70S ribosome is present. Whereas in eukaryotic cell, in aria or in cytoplasm, 80S ribosome is present. 70 has
two subunit. One is the 50S and second is the 30S. 80 has two subunit, 60S and 40S. Here S is the sedimentation coefficient or Seebeck unit. That is, when we centrifuge the cell, then the ribosome subunits, the larger subunit will settle first and slowly the smaller subunit get settled. So this is this we find with a calculation. So yahan aapko bas itna hi yaad rakhna hai that S means Seebeck unit and sedimentation coefficient. One more thing you have to learn here, that this sedimentation is according to the density and size. It is not according to weight. Okay, just sedimentation of ribosome subunits is on the basis of size and density, not on the basis of weight. ये question NEET में आ चुका है. Okay, कि जो ribosome होते हैं, जो उनका sedimentation होता है, वो size और density पे depend होता है, उसके weight पर depend नहीं होता. यहाँ अब हम ribosome की बात कर रहे हैं. तो ribosome को बनाता कौन है? Nucleolus. और किससे बना होता है? RRNA और proteins. ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं 70S राइबोसोम की, तो 70S राइबोसोम में 40% होगा आपका प्रोटीन एंड 60% होगा आरएनए. ठीक है, इन केस ऑफ 80S ribosome, the things are opposite. 60% is protein and 40% is RNA. ठीक है, इस तरह से. एक जो और बात इधर याद रखनी है कि अगर मैं सब यूनिट का स्ट्रक्चर ड्रॉ करती हूँ, लार्जर और स्मॉलर सब यूनिट का, लार्जर सब यूनिट and smaller subunit. ठीक है, larger subunit में आपको इस तरह से एक रिज दिखेगी, एक प्रोटूबरेंस दिखेगा और एक स्टॉक दिखेगी इस तरह से. ठीक है, दिस इज द रिज, प्रोटूबरेंस जहां पे स्मॉलर सबयूनिट जुड़ेगा, एंड दिस इज द स्टॉक. जबकि आप स्मॉलर सब यूनिट को देखोगे तो उसका स्ट्रक्चर इस तरह से होगा. दिस इज द बेस हेड एंड दिस इज द क्लैम. ठीक है, तो लार्जर सब यूनिट ऐसा होगा, स्मॉलर सब यूनिट ऐसा होगा. इसमें रिज दिखाई देगी, स्टॉक दिखाई देगा, प्रोटूबरेंस होगा जहां से स्मॉलर सब यूनिट जुड़ेगा, जबकि स्मॉलर यूनिट में आपको क्लेफ्ट हेड और बेस दिखाई देगा. जब दोनों ही सब यूनिट कब जुड़ते हैं? जब मैग्नीशियम का कॉन्सेंट्रेशन आप बढ़ा दो. मैग्नीशियम जैसे जैसे बढ़ता जाएगा, मैग्नीशियम का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाते जाओगे, राइबोसोम अटैच होते जाएंगे. होता क्या है, थोड़ा सा और हम क्लियर करते हैं. दिख रहा है ना आपको, बीच बीच में रेस्पॉन्ड करते रहा करो. इट इज ओके.
तो जब हम बात करते हैं इसके आगे की तो राइबोसोम में क्या होता है, दिस इज द स्मॉलर सब यूनिट, दिस इज द लार्जर सब यूनिट. ठीक है, दो सब यूनिट, जैसे ये सेल था, ये न्यूक्लियस था, न्यूक्लियर पोर ने यहाँ पे सब यूनिट बना के भेज दिए पड़े हैं साइटोप्लाज्म में. जब इन्हें प्रोटीन बनानी होगी तो मैग्नीशियम मिल जाएगा और एमआरएनए के साथ ये इस तरह की एक चेन बना. ठीक है, दोनों सब यूनिट को जोड़ने के लिए क्या चाहिए, मैग्नीशियम. जितना कॉन्सेंट्रेशन मैग्नीशियम का बढ़ता जाएगा राइबोसोम जुड़ते चले जाएंगे. दिस इज स्मॉलर सब यूनिट, दिस इज द लार्जर सब यूनिट एंड दिस इज द एमआर. और ये तीनों मिलकर क्या फॉर्म कर रहे हैं, ये आर फॉर्मिंग पॉलीसोम्स. क्या फॉर्म कर रहे हैं, पॉलीसोम्स. पॉलीसोम्स क्या है, दैट इज एमआरएनए के साथ जब राइबोसोम अटैच हो रहे हैं. पूरा स्ट्रक्चर क्या है, राइबोसोम. तो जब राइबोसोम इस स्ट्रिंग दैट इज जो एमआरएनए की है इसके साथ अटैच हो जाता है, पॉलीसोम्स बनाता है. और पॉलीसोम्स क्या करते हैं, दे हेल्प इन द फॉर्मेशन ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन, दैट इज द फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन. एक और क्वेश्चन यहाँ पर आपको याद रखना है. आपको याद हो जब हम सेल बनाते थे, सेल बनाते थे, न्यूक्लियस बनाते थे, इस तरह से आरईआर बनाते थे ना, तो इस आरईआर में यहाँ पर जो सब यूनिट जुड़ता था दैट वॉज 60S. कौन सा होता था वो, 60S. 60S सब यूनिट को जोड़ते थे ना हम, है ना. तो आपको बस याद रखना है किससे जुड़ा हुआ होता था, राइबोफोरिन प्रोटीन से. राइबोफोरिन प्रोटीन, ठीक है, ये आपका हो गया राइबोसोम. सो राइबोसोम का मेन काम क्या है, दैट इज द फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन्स. सारी प्रोटीन्स कब बनेंगी, जब राइबोसोम होगा. प्रोटीन बनती कैसे है, दैट यू विल रीड इन क्लास 12. बस इतना याद रखना है, अभी डीएनए से आरएनए, आरएनए से प्रोटीन बनता है. ठीक है, न्यूक्लियस के अंदर सब कुछ पड़ा होता है, डीएनए होता है, आरएनए होता है. इवन जो क्रोमेटिन थ्रेड बनाते हैं ना, हम बोलते हैं कि डीएनए और स्टोन है, बट वहां पर अगर देखा जाए बहुत कम अमाउंट में आरएनए भी होता है, बहुत कम अमाउंट में नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स भी होते हैं. फॉर एग्जाम्पल जो हिस्टोन प्रोटीन होता है दैट इज अबाउट 36% एंड नॉन हिस्टोन प्रोटीन इज 28% प्रेजेंट इन द न्यूक्लियस. एंड डीएनए इज अबाउट प्रेजेंट लाइक 21% एंड 5% ऑफ आरएनए इज प्रेजेंट इन द न्यूक्लियस. तो ये डिफरेंट डिफरेंट रेशियो में ये सारी ही चीजें वहां प्रेजेंट होती हैं. अब राइबोसोम जब बन जाता है तो राइबोसोम क्या होता है, राइबोसोम के सब यूनिट न्यूक्लियोलस बना के साइटोप्लाज्म में भेज देता है. और जब सेल को प्रोटीन बनानी होती है तो ये सब यूनिट बाइंड हो जाते हैं और आरईआर में डिफरेंट टाइप की पॉलीपेप्टाइड्स प्रोटीन्स बनाकर गोल्गी के पास भेज देते हैं. और गोल्गी क्या करता है, उनको पहचानता है, उनको मॉडिफाई करता है और जिस तरह से उनको सीक्रेट करना होता है डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे उनको सीक्रेट कर देता है. तो समझ में आ गया. तो फाइनली अगर न्यूक्लियस के पास डीएनए नहीं होगा, न्यूक्लियस के पास क्रोमोसोम नहीं होगा, तो क्या नहीं है, आरएनए के लिए मैसेज नहीं आएगा. आरएनए नहीं बनेगा तो प्रोटीन नहीं बनेगा, प्रोटीन बने ही बनेगी तो ईआर और गोल्गी क्या करेंगे. सो दैट्स व्हाई द न्यूक्लियस इज नोन एज द कंट्रोलिंग यूनिट ऑफ द सेल. तो ये सारे है ना कोऑर्डिनेशन में सारे ऑर्गेनेल काम करते हैं. ठीक है, तो यहाँ हमारा सेल चैप्टर खत्म हो गया है. जो एक क्रोमोसोम का पार्ट है दैट आई विल टेक इन द नेक्स्ट वीडियो. कोई क्वेश्चंस हो तो आप पूछिए, वरना मैं आज का सेशन खत्म करती हूँ. ड्यू टू आरएनए बाय ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसफॉर्मेशन प्रोटीन इज बाय ट्रांसलेशन. मिहिर आप ठीक कह रहे हो, डीएनए से जो आरएनए बनता है दैट प्रोसेस इज नोन एज ट्रांसक्रिप्शन. और जब उस आरएनए से प्रोटीन बनती है दैट इज नोन एज ट्रांसलेशन. तो ये हम नेक्स्ट दैट इज
हाँ सेंट्रल डॉग्मा, हम मीर इसके बारे में अभी नहीं बात कर सकते, आगे करेंगे। आई होप सेल चैप्टर क्लियर हो गया होगा। प्लीज सानवी ब्रांचे मीर, थोड़ा बहुत क्लियर हुआ है चैप्टर? थैंक यू सो मच। ओके मैं बंद करती हूँ, है ना, नेक्स्ट क्लास में प्रॉब्लम सुनूंगा।